इसमें हम वो रिंग फिट करेंगे। एक हांडी हमारी उधर पड़ी है, उसमें हमने रिंग फिट कर दिया। ये वाला रिंग उठा के इसमें फिट करते हैं और फिर इसकी पूरी कंप्लीट दिखाते हैं। तो यार दोस्तों, मैं आया था थोड़ा लेट, जब तक लड़कों ने चापे लगा दिए, क्योंकि चापे काट को मैं गया था, चापे काट गया था सुबह को। जब मैं आया तो थोड़ा लेट आया, तो लड़कों ने लगा दिया था और फिर आने के बाद मैंने फिटिंग कर दी। तो इस तरीके से हमारी हांडी तैयार हुई है देखो। और ये पूरी मिक्सर हमने तैयार कर दी, हांडी तो तैयार की, साथ में मिक्सर भी तैयार की। और दूसरी वाली मिक्सर हमारी वो खड़ी है, वो भी तैयार है। उसकी भी हांडी हमने 2 हांडी साथ में बनाई थी और एक हांडी दिखाई वीडियो में। तो ज़्यादा टाइम लग जाता है, टाइम बहुत लग जाता है यार। 2 हांडी बनाने में 2 दिन से भी ज़्यादा लग जाते हैं घंटे में। इस तरीके से हमारी 2 मशीनें तैयार हो गई। एक ये है, दूसरी हमारी ये खड़ी है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर जब किसी और वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।